हेलो फ्रेंड्स। तो यूजुअली मैं यूट्यूब पर बात नहीं करता हूँ, केवल गाना ही गाता हूँ। नमस्कार सभी को। मैंने एक नया इंस्ट्रूमेंट मंगवाया है, बॉक्स तानपुरा सेलकाउथ परकशन से ये आया है, नासिक से। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग देखते हैं। अनबॉक्सिंग के बाद मैं इसका साउंड भी आपको सुनाऊंगा। तो अब हम इसको अनबॉक्स करेंगे। देखिए ये सेलकाउथ परकशन का तानपुरा है। हम इसको अनबॉक्स करने जा रहे हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसको लेकर। देखिए कैसा ये निकलता है। So nice. इस बैग में पैक आया है। इसका हम रखेंगे साइड। देखिए बड़ा ही सुंदर इसका बैग है। इस पर कंपनी का नाम भी लिखा है। इसको कैरी करना बड़ा आसान है। इस तरह से भी हम कैरी कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसको हम इस तरह से पीछे लगा सकते हैं, साइड बैग की तरह। ठीक है। तो हाथी घोड़ा पाल की चाहे कन्हैया लाल की। इसको हम खोल रहे हैं। देखिए ये इसमें पैक है। बैग बड़ा अच्छा है, फोम का अच्छा सा इसमें लेदर है, कवरेबल है। इसको साइड में रखेंगे। ये जो हम पुराने चंगा पो खेलते थे ना, उनको हम अंदर रखते थे, वैसा ये है। फाइनली मेरे हाथ में। वाह, अच्छा इसमें धागा भी लगा है, पर 2 पर ही लगा है, 2 पर नहीं लगा। मैं भी उन्होंने 4 पर लगा कर भेजा होगा, लेकिन चला गया। देखिए यहाँ भी फिर से सेलकाउथ परकशन लिखा है। ब्रांड बहुत अच्छा हो। अब इसको मैं एक बार प्ले करके देखूंगा कैसा है। क्या बात है। तो इसको थोड़ा ट्यून करना पड़ेगा मुझे। पंचम, देखिए पंचम मिला है। तो अभी इसका पूजन होगा। पूजन होने के बाद जो है इसको पहले प्रॉपर्ली ट्यूनिंग करके इसका पूजन करेंगे। पूजन करने के बाद जो है हम इस पर रियाज शुरू करेंगे। अनबॉक्सिंग आप सभी ने देख ही ली है। अनबॉक्सिंग के बाद मैंने इसका पूजन किया। पूजन के बाद अब जो है मैंने इसको ट्यून कर लिया है। ट्यून करके मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। देखिए इतनी मधुर चीज़ दी है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही मधुर। थैंक यू सेलकाउथ परकशंस नासिक। जो तानपुरा लेना चाहते हैं और मेरी तरह जो ट्रांसफरेबल जॉब में है, जिनको मैनुअल तानपुरा लेना मुश्किल है या आना जाना बहुत मुश्किल है, they can go for it. This is best ever का टोन है ये। अभी तक गूंजे। तो सभी लोग खरीदिए। अगर आपको तानपुरा चाहिए मैनुअल, उस पर रियाज करना, तो आप इसके लिए जा सकते हैं। बहुत मधुर आवाज है।